दोस्तों, घरेलू उपचार और सुखी जीवन चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं कि मौसम बदल रहा है, गर्मियां जाने को हैं और सर्दी धीरे धीरे आ रही है। इस बदलते मौसम में जो सबसे ज़्यादा परेशान करने वाली बीमारी है वो है जुकाम, नज़ला, छींक आना और गला खराब हो जाना। आज हम इन्हीं बीमारियों से बचने के कुछ आसान से तरीके आपके लिए लेकर आए हैं। हमें उम्मीद है कि ये आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होंगे। उपाय नंबर 1, 7 नग लौंग लेकर 120 ग्राम पानी में उबालें। जब पानी 30 ग्राम रह जाए तब उसे उतार कर एक चौड़े मुंह वाले बर्तन में छान लें और उस बर्तन के ऊपर मुंह ले जाकर नाक से लंबी लंबी सांस लें। थोड़ी देर बाद जब पानी थोड़ा गुनगुना हो जाए या ठंडा हो जाए, उस पानी को पी लें। इस प्रयोग को रात में सोते समय करें। उपाय नंबर 2, मलमल के एक साफ कपड़े में 6 ग्राम अजवाइन लेकर पोटली बांध लें। इस पोटली को हथेली पर रगड़ रगड़ कर बार बार सूंघें। जुकाम दूर करने का यह सबसे सस्ता, आसान लेकिन जादू की तरह काम करने वाला प्रयोग है। उपाय नंबर 3 ग्राम काली मिर्च का पाउडर लें और 25 ग्राम गुड़ और गाय का दही 50 ग्राम लें। तीनों को मिला लें और सुबह शाम दोनों समय सेवन करें। इससे बिगड़ा हुआ जुकाम भी ठीक हो जाता है और जुकाम फिर नहीं होगा। यदि आप किसी समस्या से या किसी बीमारी से परेशान हैं तो हमारी वेबसाइट पर जाकर हमें लिखें, हम आपकी हेल्प अवश्य करेंगे। उपाय हमारे और फ़ायदे आप सबके, इसी ख्याल के साथ अब दीजिए इजाज़त। जल्दी ही फिर हाजिर होंगे कुछ नए मर्ज और उनके आसान से उपायों के साथ। तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें। हमारा ये प्रोग्राम यदि आपको अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें ताकि उन सबको भी इसका फ़ायदा मिल सके।